उन्हें लगता था कि मैं वापस नहीं आऊंगा, म्यूजिक तो बिल्कुल नहीं कर पाऊंगा, लेकिन तुम्हारे प्यार ने मुझे मजबूर किया वापस आने को। हनी 3.0 सिर्फ तुम्हारे लिए। यू रेडी? दुनिया की सोचूगी साढ़े बारे गल बिलो छड़ दे छड़ दे छड़ दे अपने तू मम्मी डैडी दा भी डर दिल तो हुन कड़ दे कड़ दे कड़ दे Time's up, superstar. Free to go. तेरा सुपरस्टार देसी कलाकार मैं पुत जट दा मनदा निहार यार तेरा सुपरस्टार देसी कलाकार मैं पुत जट दा मनदा निहार यार तेरा सुपरस्टार